सो हे गाइस, गुड मॉर्निंग। आप सब कैसे हो? आई होप करता हूँ आप सब ठीक ही होंगे। तो गाइस, ये मेरा जो चैनल है ये है सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों के, जैसे साउंड ड्रम्स, स्पीकर्स, साउंड बार्स वगैरह वगैरह। आप चेक कर ही सकते हो स्टॉक कितना है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ एक साउंड बार जिसका आईडी है प्योर साउंड 102। तो गाइस, तो स्टॉक चेक कर सकते हो बार्स का। ये बार हैं, इसे चेक कर सकते हो स्टॉक। और भी इधर बहुत सारा सामान है इस चीज़ का, बाकी छोटी बार्स, बड़ी बार्स। सो गाइस, ये देखो, ये बार है, पेट्रॉनिक्स की ब्रांडिंग है जिस पे। और ये है इसका सब वूफर, चेक कर सकते हो आप, पेट्रॉनिक का। इस साइड पे इसका वूफर है और बैक साइड से ये कुछ ऐसा दिखता है। इस पे सिर्फ पावरिंग की केबल लगती है और कुछ नहीं लगता है, ये आपस में पेयर हो जाते हैं। गाइस, आपको साइड से बता देता हूँ, ये है इसका पावर ऑन ऑफ का बटन, ये पॉज का बटन, ये गाना आगे पीछे, वॉल्यूम माइनस प्लस, यहाँ लगती है पेन ड्राइव। और ये पीछे देख सकते हो HDMI लगता है और लगती है ऑक्स केबल। सो गाइस, ये है हमारी साउंड बार जो बहुत ही हैवी सिस्टम के साथ है। तो अभी कराता हूँ मैं इसकी साउंड टेस्टिंग और फिर आगे ले जाते हैं वीडियो। तो गाइस, अभी इसको करते हैं पावरिंग ऑन। Power on. Get ready to go to the future. Left channel. Bluetooth mode. तो गाइस, ये है इसका, इसे बेस ज़्यादा कम कर सकते हो, इसे ट्रबल ज़्यादा कम, वॉल्यूम। तो गाइस, अब करते हैं इसको कनेक्ट। सो ये गाइस, ये है इसका मॉडल। You are now connected to your Pure Sound सो गाइस, हो 102. चुका है कनेक्ट ये। सो गाइस, चेक करो इसकी साउंड। Deep John Doe. Got it all July. संदीप रेहान जीवन उड़ती हाथ सजने खाली हाथ निकले चला इसी में नहीं होता तन चार सी कल्ला इसी में आग दे लोकां नु के बहुत ही लाउड साउंड है इसकी। जैसे कि मैंने आपको भी साउंड टेस्ट करवाई है साउंड बार की, तो ये वीडियो मैं ज़्यादा लंबी नहीं बना पाया, लेकिन नेक्स्ट वीडियो एक न्यू बार के साथ आएगी। तो प्लीज़ चैनल को करें सब्सक्राइब, लाइक करें, कमेंट करें। सो गाइस, बाय।